Hello everyone, welcome to our channel VSA Academy. In this video, I'll start current affairs of 7th April 2022. So let's start with first question. World Health Day 2022 is observed on which of the following date? The right answer is D, that is April 7. और 7 अप्रैल को ही आयुष मिनिस्ट्री ने रेड फोर्ट न्यू दिल्ली में योगा महोत्सव ऑर्गेनाइज किया था और हेल्थ डे ये वर्ल्ड हेल्थ डे 1948 से ऑर्गेनाइज किया जा रहा है बाय वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन और वर्ल्ड हेल्थ डे का एम है फोकसिंग ऑन इमीडिएट एक्शंस टू कीप ह्यूमंस हेल्दी और वर्ल्ड हेल्थ डे 2022 की थीम है आवर प्लैनेट आवर हेल्थ. सो वर्ल्ड हेल्थ डे 2022 इज ऑब्जर्व्ड ऑन अप्रैल 7. तो हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन. Who among the following is the winner in Selfmade Woman Billionaire 2022? इसका राइट आंसर है ए, दैट इज वा याजुन. और ये रिपोर्ट हुरुन रिचेस्ट सेल्फ मेड वुमेन ने पब्लिश की है और इसमें फर्स्ट रैंक पर है लॉन्गफर ब्रांड की वुमेन याजुन. सेकंड रैंक पर है फैन ह्यूंगवेई. देन थर्ड रैंक पर है वांग लीचुन. फोर्थ रैंक पर है जोंग हुईजिन. और इंडिया से नायका ब्रांड की फाल्गुनी नायर ये है 10th रैंक पर. सो वन ऑफ द फॉलोइंग इज द विनर इन सेल्फ-मेड वुमेन बिलियनियर 2022. द राइट आंसर इज ए, दैट इज वा याजुन. सो नाउ मूव ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. Which of the following firm launched Grain Bank loyalty cards for farmers? इसका राइट आंसर है सी, दैट इज अर्गोस. और ये ग्रेन बैंक लॉयल्टी कार्ड्स फार्मर्स के लिए लॉन्च किए गए हैं और इस ग्रेन बैंक से फार्मर्स कोई भी इंफॉर्मेशन जस्ट लाइक इनकम अबाउट एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स डायरेक्टली एक्सेस कर सकते हैं टू डिजिटाइज देयर ग्रेन. So which of the following firm launched Grain Bank loyalty cards for farmers? The right answer is C, that is Argos. तो हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन. Which of the following bank to launch digital bank within bank? इसका राइट आंसर है डी, that is यूनियन बैंक ऑफ इंडिया. और इस प्रोजेक्ट के ऐप का टाइटल है यूनियन नेक्स्ट, डू इट योरसेल्फ. और ये प्रोजेक्ट ऑनलाइन कस्टमर रीच बढ़ाने के लिए बनाया गया है. देन यूनियन बैंक ऑफ इंडिया का हेडक्वार्टर है मुंबई में और टैगलाइन है यूनियन बैंक ऑफ इंडिया की गुड पीपल टू बैंक विद. सो विच ऑफ द फॉलोइंग बैंक is to launch digital bank within bank? The right answer is D, that is Union Bank of India. तो हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन. Which of the following firm acquired Safal Capital? इसका राइट आंसर है A, that is स्वस्तिका इन्वेस्टमार्ट. और इस एक्विजिशन से ब्रोकरेज कंपनी की कस्टमर रीच एक्सपेंशन में हेल्प होगी बाय अराउंड 5%. अगर हम बात करें सफल कैपिटल की तो सफल कैपिटल लिमिटेड ये एक सब्सिडियरी है MPSC लिमिटेड की. सो विच ऑफ द फॉलोइंग फर्म acquired सफल कैपिटल? द राइट आंसर इज ए, दैट इज स्वस्तिका इन्वेस्टमार्ट. तो हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन. Which of the following state launched मुख्यमंत्री बागवानी बीमा योजना? इसका राइट आंसर है ए, दैट इज हरियाणा. और इस स्कीम से ऐसे फार्मर्स जो कि अबायोटिक
फैक्टर्स के अगेंस्ट हॉर्टिकल्चर क्रॉप्स हार्वेस्टिंग करते हैं उन्हें फाइनेंशियली सपोर्ट मिलेगा टू कंपेंसेट क्रॉप्स लॉसेस ड्यू टू एनी नेचुरल कैलामिटीज़। और इस स्कीम के लिए स्टेट गवर्नमेंट से ₹10 करोड़ के सीड कैपिटल प्रोवाइड किए जाएंगे। और इसके क्रॉप लॉसेस में जो क्रॉप लॉसेस है इनकी 4 कैटेगरीज डिवाइड की गई है और ये 4 कैटेगरीज है 25%, 50%, 75% and 100%. And under these, farmers have to give 2.5%, which is equivalent to ₹750 for vegetable and spice crops, and ₹1,000 for fruit crops against ₹30,000 and 40,000. So which of the following state launched Mukhyamantri Bagwani Bima Yojana? The right answer is A, that is Haryana. तो हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। Prevention of blindness week is observed on which of the following week? इसका राइट आंसर है B, that is April 1 to 7। और प्रिवेंशन ऑफ ब्लाइंडनेस वीक का एम है विजुअली इम्पेयर्ड लोगों के लिए आइस के इम्पोर्टेंस की अवेयरनेस बढ़ाना। और इस डे को ऑर्गेनाइज करते हैं नेशनल सोसाइटी फॉर द प्रिवेंशन ऑफ ब्लाइंडनेस इंडिया, दैट इज NSPBI. I stands for India. So prevention of blindness week is observed in which of the following week? The right answer is B, that is April 1 to 7। तो हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। Which of the following firm tied up with CoverStack to offer insurance on ICICI Direct platform? इसका राइट आंसर है B, that is ICICI Securities. And ICICI Securities tied up with CoverStack. इसमें ICICI Direct is a financial product distributor and CoverStack is a digital B2B platform for insurance services. और इस डील से CoverStack के थ्रू ICICI Direct के कस्टमर्स कोई भी सूटेबल प्रोडक्ट्स बाय कर सकते हैं। सो विच ऑफ द फॉलोइंग फर्म टाइड अप विद CoverStack टू ऑफर इंश्योरेंस ऑन ICICI Direct प्लेटफॉर्म? द राइट आंसर इज B, दैट इज ICICI Securities. तो हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। Which of the following is the highest ranked state in terms of highest unemployment rate? इसका राइट आंसर है A, that is हरियाणा। और ये रिपोर्ट सेंटर फॉर मॉनिटरिंग इंडियन इकोनॉमी दैट इज CMIE ने पब्लिश की है। और इसमें सेकंड रैंक पर है राजस्थान, थर्ड रैंक पर है जम्मू एंड कश्मीर एंड फोर्थ रैंक पर है झारखंड। एंड इफ यू टॉक अबाउट रैंकिंग ऑफ लोएस्ट अनएम्प्लॉयमेंट रेट, तो फर्स्ट रैंक पर है छत्तीसगढ़, सेकंड रैंक पर है मध्य प्रदेश, थर्ड रैंक पर है कर्नाटका एंड फोर्थ रैंक पर है गुजरात। सो विच ऑफ द फॉलोइंग इज द हाईएस्ट रैंक्ड स्टेट इन टर्म्स ऑफ हाईएस्ट अनएम्प्लॉयमेंट रेट? द राइट आंसर इज A, that is हरियाणा। तो हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नाउ लेट्स सी व्हाट एक्चुअली weapons of mass destruction bill 2022 is. सो ये weapons बायोलॉजिकल, केमिकल या न्यूक्लियर भी होते हैं जिससे ये ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को हार्म पहुंचा सकते हैं। और इसमें फाइनेंसिंग को रोकने के लिए ये
वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन बिल पास किया गया है अंडर प्रोहिबिशन ऑफ अनलॉफुल एक्टिविटीज़ एक्ट 2005 और इस बिल के लिए फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स के भी रिकमेंडेशन लिए गए हैं। सो ये थे आज के हमारे 7 अप्रैल 2022 के करंट अफेयर्स। सो दैट्स ऑल फॉर टुडे। थैंक यू।